सो गाइस इस टॉपिक पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, पहले आप उस वीडियो को देख लेना। आज मैं आपके लिए दोस्तों एक और शानदार एप्लीकेशन लेकर आया हूँ जिसमें आपको सभी टाइप के फनी साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। स्पेशली राउंड 12 वाले जो साउंड इफेक्ट्स होते हैं, सभी टाइप्स के आपको साउंड इफेक्ट इस एप्लीकेशन में मिल जाएंगे। इस एप्लीकेशन को आप सिंपली प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों फ़ोन की स्क्रीन पर चलता है, फिर मैं आपको बताता हूँ वो कौन सा एप्लीकेशन है जो आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है। सो गाइस सिंपली आपको अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है एंड सर्च बार में आपको सर्च करना है साउंड बटन। साउंड बटन सर्च करने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना पड़ेगा। दोस्तों आप इसका लोगो भी देख लेना, नहीं तो दिक्कत हो सकती है। क्या पता आपको स्क्रॉल करने पे ये ज़्यादा नीचे दिखाए, तो आप इसका लोगो देख सकते हो। ये आपके सामने ये इसका लोगो ये वाला है जो आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है। तो सिंपली आप इसे इंस्टॉल कर लेना। मैंने इसे इंस्टॉल कर रखा है तो मैं सिंपली इसे ओपन करके दिखाता हूँ। सो इस तरीके का कुछ इसका इंटरफेस है। सिंपली आपको साउंड बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर इतने सारे आपको कम से कम, जैसा कि मैंने थंबनेल में लिखा था, 120 या फिर 100 प्लस यहाँ पर आपको साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। तो मैं आपको चालू करके भी दिखाता हूँ। सो गाइस यहाँ पर आपको सभी टाइप के साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। तो आपको डाउनलोड करने के लिए क्या करना है, ये जो ग्रीन टाइप की 3 लेयर्स आ रही है, सिंपली आपको इस पर टैप करना है। इस पर टैप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सेव, शेयर एंड ऐड टू फेवरेट का ऑप्शन मिल रहा। सिंपली आपको सेव पर क्लिक करना है। तो यहाँ से दोस्तों मैंने क्रिकेट वाला डाउनलोड करा, तो ये मेरा डाउनलोड हो चुका है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ अपने फाइल मैनेजर में जाकर। फ्लैश कर लेते हैं एक दो बार। तो देख सकते हो दोस्तों ये क्रिकेट वाला साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो चुका है। अगर आपको दोस्तों कोई और सा डाउनलोड करना है तो आप किसी तरीके से इसे डाउनलोड कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मुझे ये वाला डाउनलोड करना है, तो सिंपली 3 लेयर पे क्लिक करना है, सेव पर क्लिक करना है एंड ये डाउनलोड हो चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों आप सिंपली कोई सा भी साउंड इफेक्ट अपने फ़ोन में डाउनलोड कर सकते हो। आई होप दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी और आपका वीडियो से कुछ फ़ायदा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।